सो थैंक यू सो मच कि तुम लोगों ने इस वीडियो पर क्लिक कर दिया। अब कर दिया ना तो घंटा कुछ उखाड़ नहीं पाओगे, तो प्लीज इस वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना, क्योंकि ये वीडियो काफी ज्यादा गांड फाड़ मेरे मतलब काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और बढ़िया होने वाला है। इस वीडियो में जो कतई जहर बीट्स एंड म्यूजिक डाला है मैंने, ठीक है। और अगर तुम लोग पहली बार आए हो ना मेरे चैनल पर, तो वो दो बड़े बड़े चीजें दबा दो। नहीं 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 नहीं, उनकी बातें नहीं कर रहा हूं, गलत चीज से मत सोचा करो। सब्सक्राइब का बटन दबा दो, उसके बाद जो बाजू में बेल आइकन आएगा उसको दबाओ और ऑल पर कर दो। मेरा नोटिफिकेशन सबसे पहले तुम्हें मिलेगा, सबसे पहले तुम्हें मिलेगा। नहीं मिला ना तो गांड मार लेना मेरा, लिख के लो, ठीक है। तो सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को दबाओ, और चलो इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। Sage. So bad. Going down for real. It's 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 going down for real. Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow. Bruh. तो डाउनलोड करने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, उसके ऊपर क्लिक कर देना है तो आपका ये गूगल ड्राइव में ओपन हो जाएगा। फिर आपको जो मनपसंद गाना है उसे सिलेक्ट करना है, 3 डॉट्स पर क्लिक कर देना है और नीचे डाउनलोड का बटन है उसके ऊपर डाउनलोड कर देना है, तो आपका ये डाउनलोड हो जाएगा।
तो फिर से एक बार थैंक यू जिन लोगों ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा होगा। भाई यहाँ तक वीडियो देखा है तो यार पसंद भी आया होगा, आई होप। अगर पसंद आया तो यार लाइक कर देना, और अभी तक अगर चैनल पर नए आए हो या फिर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो पसंद आ रहा है नहीं आ रहा है, भाई प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दो। इस लॉकडाउन के अंदर मुझे 1K सब्सक्राइबर चाहिए यार, प्लीज़ कर देना। आई होप तुम लोग कर दोगे भाई। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो। और जिन लोगों को डाउट है कि भाई यहाँ पर मैक्सिमम रित्विज का गाना क्यों था, वो इसलिए था क्योंकि भाई उसके गाने में जो बीट्स म्यूजिक है भाई वो नेक्स्ट लेवल है। तुम लोगों को भी उसका पूरा गाना सुनना चाहिए। मैं उसका चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, और सारे गाने बीट्स जो मैंने इस वीडियो में डाला है सारे उसका डाउनलोड लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो जाओ जाके डाउनलोड करो, चिल मचाओ, और लाइक करो वीडियो को, सब्सक्राइब करो, और इसका पार्ट 2 चाहिए तो कमेंट्स में बताओ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।